Okay, so let's start with today's session, and today's session is for next chapters, and that is chapter number 10. So I would like to go with chapter number 10, that is about joint ventures and business collaborations. So basically, this chapter is divided in what ways. Number one, I would say you should know what is joint venture, and simplified way of you can say advantages or disadvantages. Can I say yahi initially basic point hai about JV? Basic, no technicalities here. Koi technicality nahi. Sirf ek basics hai. JV kya hai? Uske advantages kya? Disadvantages kya? Aur uske saath saath main bolungi features. मैं वापस एक बार बोलना चाहूँगी, फीचर्स कभी पढ़ने नहीं पड़ते हैं. अगर एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस दिए हो, फीचर बाय डिफॉल्ट उसी में से निकलते हैं, या फीचर्स पढ़े हो तो उसमें से आप चूज़ कर सकते हो कौन से एडवांटेजेस है कौन से डिसएडवांटेजेस. बट अब यहाँ से टेक्निकल चालू होता है, दैट प्रोसेस ऑफ JV. यू नो दैट यू नीड टू सी द ऑप्शंस ऑफ अवेलेबल पार्टनर्स विद होम यू कैन डू बिजनेस कोलैबोरेशन और जॉइंट वेंचर. वंस यू डिसाइड द पार्टनर, देन यू हैव टू मेक श्योर दैट यू विल go with some, you know, contractual or arrangements or MOUs or some type of, you can say, new incorporations or new companies. So can I say important part, that is types of JV, and it can be equity based and contractual base. Batao, kaun sa long term hai? Which one is long term? Inme se kaun sa long term hai? Equity or a contractual? Which one? Which one is long term? Of course, equity, ma'am. Equity is long lasting, long term, because it's quite possible that partner want to back out, do not want to continue this long lasting relationship, but still. Can I say, जब अगर आपने equity oriented लिया है, it would be like taking time to sell off your equity to somebody else, to find a person who can purchase your equity, because you have done some, you know, new incorporations of some LLP partnership company, it can be anything. आपने एक अलग से organization खोल दिया, and जब organization खुलता है उसको बंद करने में time लगता है. Can I say, ये ज़्यादा easy है, contract ख़त्म कर दो, terminate कर दो mutual understanding से, कोई अलग business तो बनाया था नहीं. तो can I say, पार्टनरशिप एंड JV का फर्क ये भी है, दैट पार्टनरशिप इज लाइक कमिंग टू गेदर एंड डूइंग बिजनेस. JV इज ऑलरेडी हैविंग सेपरेट बिजनेसेस एंड कमिंग टू गेदर थ्रू दैट सेपरेट बिजनेस टू डू वन मोर बिजनेस और सपोर्ट ईच अदर. कैन आई से JV का यही एक प्लस पॉइंट है, तुम ऑलरेडी अपना बिजनेस तो कर ही रहे हो. सो आपको याद आ रहा है कुछ प्री फेज, मोर लाइक यू नो काइंड ऑफ यू कैन से डेटिंग फेज, फिर आता है एंगेजमेंट फेज, एंड फाइनली दैट इज मैरिज फेज. ये तीन फेज में JV वर्क करता है. प्री फेज इज ऑलमोस्ट लाइक यू कैन से यू आर ट्राइंग टू डिसाइड दैट वेदर आई शुड गो फॉर दिस बिजनेस और नॉट. हैव सम स्मॉल स्मॉल अग्रीमेंट्स और डील्स, जिसको हम MOUs भी बोल सकते हैं, इसके साथ डील करो. फिर थोड़ा एक दो साल बढ़ा, और अगर आपको लगे नहीं परफेक्ट है, फिर लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट्स और आई कैन से इक्विटी ओरिएंटेड में यहाँ पे तब ही जाना चाहिए व्हेन यू आर श्योर. क्या मैंने एक भी बार ऐसा बोला इक्विटी का मतलब कंपनी? नो डाउट हम इक्विटी मतलब कंपनी के साथ जोड़ते हैं, पर कहने से इक्विटी बेस मतलब वो ओनरशिप बेस की बात कर रहे हैं. इट कैन बी LLP, इट कैन बी पार्टनरशिप, इट कैन बी कंपनी और एनी सॉर्ट ऑफ बिजनेस दैट यू वॉन्ट टू चूज. ये मैंने पहले भी बोला है. Contractual means we'll be having a contract, no extra ownership, no extra organization. And can I say ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा useful हो जाती है when you're going for foreign sort of collaboration or joint venture, जहाँ पे ownership allowed ही नहीं है. Possible है ना कि जहाँ पे आप business करना चाह रहे हो उस country में ownership allowed नहीं है? Can I say that? Clear with this part? Okay, थोड़ा सा समझते हैं इसको. So, business collaboration, it's like two businesses are coming together and doing something. Horizontal, let's say Tata Motors
हैविंग सम सॉर्ट ऑफ डील विद फोर्ड मोटर्स. बताओ कौन सा हुआ, हॉरिजॉन्टल की वर्टिकल, विच वन, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल, टेल मी. हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल, इफ दे टू डू बिजनेस टूगेदर. हॉरिजॉन्टल मैम, सेम लाइन ऑफ बिजनेस, दोनों कॉम्पिटिटर्स है, दोनों सेम लाइन में है. पर अगर मैं बोलूँ टाटा मोटर्स किसी टायर कंपनी के साथ डील करे, राइट, ताकि वो लोग टायर जो भेजेंगे उसके यूज़ के थ्रू हम लोग अपकमिंग यू नो आई मीन जो भी प्रोडक्ट बन रही है उसमें वो टायर्स यूज़ करेंगे या डीलर्स के साथ डील करेंगे आगे, दैट इज़ वर्टिकल. कैन आई से हॉरिजॉन्टल वुड बी लाइक दिस एंड वर्टिकल वुड बी लाइक दिस, हायरार्किकल होगा, राइट. इंटरसेक्शनल इट्स ऑल अबाउट, यू कैन से हैविंग समथिंग, मुझे मार्केटिंग का नॉलेज है, आपके पास टेक्निकल नॉलेज है, लेट्स डू मर्जर, ताकि दोनों ही नॉलेज को कंबाइन करके कुछ हम अच्छा कर पाएं. जेवी, एज आई मेंशन, कमिंग टुगेदर, ब्रिंगिंग रिसोर्सेज, यू ऑलरेडी हैव वेल सेटल्ड बिजनेस इंडिविजुअली, नाउ लेट्स डू समथिंग न्यू टुगेदर. एंड इक्विटी मीन्स वेर यू आर गोइंग टू क्रिएट ओनरशिप, इट कैन बी इन फॉर्म ऑफ कंपनी, पार्टनरशिप, LLP, पर आप ओनरशिप ले रहे हो. अगर मैं आपके साथ अग्रीमेंट करूँ ना तो वन टाइम होता है, ख़त्म, अग्रीमेंट है, ठीक है, मेरा कोई लीगल लाइबिलिटीज बहुत लंबा नहीं आने वाला है. पर अगर आपके साथ कंपनी खोल दूँ, इक्विटी करूँ, देन ऑफकोर्स आई हैव टू पे, और आई कैन से आई हैव टू हैव मोर रिस्पॉन्सिबिलिटीज कंपेयर टू वॉट आई वुड बी हैविंग इन कॉन्ट्रैक्चुअल. सो दिस इज बेसिक स्टार्टिंग. डेफिनेशन की बात करूँ, सो जेवी का डेफिनेशन इम्पॉर्टेंट, एंड जैसे कि मैंने बताया एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस. सो आपको पता है एडवांटेजेस में दैट मैम रिस्क शेयर हो जाता है, अकेले डूबने से किसी को साथ लेके डूबो, इकोनॉमीज ऑफ स्केल, दोनों अलग अलग मैन्युफैक्चरिंग कर रहे थे, अभी एक ही लेवल पे मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है तो कॉस्ट कम होगा, वेरिएबल कॉस्ट कम होगा, राइट, फिक्स तो सेम ही रहने वाला है. सो वेरिएबल में आप थोड़ा बहुत कम कर सकते हो, फिक्स्ड ऑलमोस्ट सिंगल कॉस्ट हो जाएगा, वैसे भी लाइट बिल आ रहा था, अभी उतना ही वापस आएगा. मार्केट एक्सेस मैम, आप मेरा मार्केट एक्सेस कर पाओगे, मैं आप लोगों का मार्केट एक्सेस कर पाऊंगे, एंड दैट्स हाउ विल बी हैविंग मोर वाइडर मार्केट, ग्लोबल मार्केट, इवन साथ में इंटरनेशनल भी जा सकते हैं. मैम साथ में अगर बिजनेस किया तो हम बड़ा ऑर्गेनाइजेशन बन जाएंगे. अगर हम बड़ा ऑर्गेनाइजेशन बन गए, ऑफकोर्स इट वुड बी ईजी फॉर अस टू अक्वायर सम अदर कंपनी. कॉस्ट एफिशिएंसी, एज आई सेड बिफोर, इकोनॉमीज ऑफ स्केल एंड फ्लेक्सिबल नेचर. मैम मेरा खुद का बिजनेस जो था वो तो चल ही रहा है, इसके साथ साथ ये भी चल रहा है, दैट इज़ बेनिफिशियल थिंग. मैम ये जितने एडवांटेजेस हैं उसके हर कॉइन के दो साइड्स होते हैं, लेट्स सी द सेकेंड साइड नाउ. रिस्ट्रिक्टेड फ्लेक्सिबिलिटी, ऊपर बोला तुम्हारे पास फ्लेक्सिबिलिटी है, तुम अपना भी बिजनेस देखो, ये भी देखो, पर भाई अपना देखो ये भी देखो, ऐसा ना हो हम कहीं के भी नहीं रहे, ना मैं अपने बिजनेस पे फोकस कर पा रही हूँ, ना जेवी को टाइम दे पा रही हूँ. सो दिस काइंड ऑफ थिंग्स मे हैपन, दैट इज वाई इट्स मोर लाइक अ रिस्ट्रिक्टेड फ्लेक्सिबिलिटी. आर यू श्योर दैट यू आर रेडी टू शेयर योर कॉन्सेंट्रेशन ऑन अदर बिजनेस एज वेल? बिकॉज अगर सिर्फ मेरा होता तो मैं सिर्फ अपने बिजनेस पे कर रही होगी, अब साथ में कर रही हूँ. सेकेंड मैम, कई बार ऐसा होता है हम तो बहुत मेहनत कर रहे हैं पर हमारे पार्टनर्स जो हैं वो इतना इन्वॉल्व नहीं है बिजनेस में. सो लैक ऑफ इक्वल इन्वॉल्वमेंट विल क्रिएट केओस और कॉन्फ्लिक्ट्स इन फ्यूचर. कल्चरल डिफरेंस, अगर इंटरनेशनल सॉर्ट ऑफ जेवी होता है ना तो कल्चर डिफरेंस में बहुत सारे इश्यूज आते हैं, दैट ऑल्सो यू हैव टू सी. रिसर्च एंड प्लानिंग चाहिए, कम्युनिकेशन अगर क्लियर नहीं हुआ तो केओस होंगे. Sometimes partners are not reliable. They are doing business with you, taking all your secrets and then leaving the partnership, leaving the business, leaving JV. And wahi same cheez, jaise ki Hero Honda. Kehne se Hero Honda ne jab saath mein business kiya, to ek dusre ke liye competition bhi khada kiya. Aaj Hero and Honda aise competitive hai that Hero agar kuch naya laega ya Honda kuch naya laega, to dusri company definitely wo same cheez le aur similar type of cheez leke hi aayegi. So when you do JV for future, you are creating your competitor and that is the point. So basically these are some advantages and disadvantages. Can I say हमारा chapter का first part जैसे कि मैंने बोला यही है, JV, all about JV. Yes, and फिर आता है मैम JV किस type का हो सकता है, equity और contractual, और उसको कैसे करते हैं उसका process. So पहले partner ढूंढो, strong relation, equal contribution, agreement लिखो. Never go with the oral or you know assumption based contracts, never works in future in businesses, it never work. Limit the scope. See, when you are doing JV, you're entering with some business with some partners. Right now you have a trust, great, but don't trust so much that आप इतनी freedom दे दो कि बाद में problem हो. Better है अभी limit रखो, अभी control रखो, right? ये चीज़ मैंने आपको example पहले भी दिया है कि अगर कोई नया नया class होगा, initial 3 days I would not be very liberal to them.
बिकॉज इनिशियल थ्री डेज आई हैव टू हैव अ कंट्रोल, देन आई सॉ द बैच एंड देन आई कैन डिसाइड कि कितना लिबर्टी दिया जा सकता है. पर अगर पहले ही दिन लिबर्टी दे दी तो बताओ एक महीने के बाद मैं उनको कंट्रोल कर पाऊंगी? सिंपल एज दैट, बिकॉज दे आर नाउ हैबिचुएटेड विद द लिबर्टी. सो बेसिकली इनिशियल लिमिट रखो, देन यू कैन क्रिएट सम लिबर्टी फॉर देम. सो दिस इज डिफाइंड बिजनेस मॉडल, वॉट सॉर्ट ऑफ बिजनेस यू वुड डू, हाउ यू डू, फ्लेक्सीबिलिटी कितनी, क्या आप अपना बिजनेस साथ में कर सकते हो, कैसे करोगे, एंड एग्जिट रूट. मैम इन फ्यूचर इफ एनी पार्टनर वॉन्ट्स टू लीव नाउ वुड नॉट लव टू कैरी जेवी, फाइन नो प्रॉब्लम, निकलना कैसे उसका भी डिटेल अग्रीमेंट में रेडी रखो. दैट इज समथिंग पार्ट ऑफ जेवी, इक्विटी कॉन्ट्रेक्चुअल. एज आई मैंशन बिफोर, इक्विटी का मतलब होता है इनमें से कोई तीन, आई वुड सिंपली से ओनरशिप बेस, और यहाँ पर तब जाना चाहिए अगर आप लॉन्ग टर्म रिलेशन के लिए ओके हो. और कॉन्ट्रेक्चुअल यू कैन हैव अ मोर लाइक अ, आप मेरा पर्टिकुलर प्रोडक्ट बेच रहे हो, ग्रेट. आपने कभी कभी ऐसा देखा होगा कि आप कुछ प्रोडक्ट्स खरीदते हो और उस पर आपको ऑफर्स मिलती है, लाइक लेट्स से आई एम यूजिंग पेटीएम एंड आई एम गेटिंग 10% ऑफ ऑन माई फ्लाइट बुकिंग्स, अपकमिंग बुकिंग्स. कैन आई से जो मुझे ऑफर मिल रही है वो पेटीएम से मिल रही है क्योंकि मैंने पेटीएम से ट्रांजेक्शन किया. जो मुझे ऑफर मिली है वो अपकमिंग फ्यूचर बुकिंग्स जो मेरी होगी फ्लाइट की, उसमें 10% में भी डिस्काउंट मिल रहा है. कैन आई से टाइप, क्या पेटीएम और फ्लाइट कंपनी का कोई बिजनेस साथ में चल रहा है? नो, इट्स जस्ट अ टाइप, इट्स जस्ट अ कलब्रेशन विच इज अ कॉन्ट्रेक्चुअल वन. एंड विद दिस जेवी इज ऑलमोस्ट डन, एंड यहाँ से चालू होता है आपका इकोनॉमिक लॉ का पार्ट. यहाँ से जो भी चालू हो रहा है ना, ट्रस्ट मी, जिन लोगों ने पढ़ा है उनको पता है, ग्रुप टू में रिपीटेड है इकोनॉमिक लॉ में, एंड दैट इज़ FDI पॉलिसी गवर्नमेंट की क्या क्या रिस्ट्रिक्ट करती है, एंड उसमें कुछ रिस्ट्रिक्शन दे रखे हैं. बिकॉज वी नो व्हेन यू आर डूइंग JV, इट्स क्वाइट पॉसिबल पीपल फ्रॉम आउटसाइड इंडिया वुड कम इन इंडिया एंड डू बिजनेस विद अस, एंड फॉर दैट दे हैव टू फॉलो ऑल द रूल्स रेगुलेशन ऑफ FEMA. जो कुछ कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं जो यहाँ पे दे रखे हैं. एंड मैम अगर कोई फॉरेनर इंडिया में आके बिजनेस करना चाहे या इंडिया में FDI करना चाहे, कंपनी पॉसिबल है इंडिया की कंपनी में इन्वेस्ट करना? येस. LLP अब पॉसिबल है, 2015 तक पॉसिबल नहीं थी, आफ्टर 15 इट इज़ पॉसिबल. वेंचर कैपिटल फंड, येस. ट्रस्ट नॉट अलाउड अनलेस इट इज़ अ सेबी रजिस्टर्ड ट्रस्ट. एंड अब आपको पता होगा सेबी रजिस्टर्ड ट्रस्ट क्या होते हैं, म्यूचुअल फंड्स, इन्वेस्टमेंट स्कीम फंड्स, अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड्स, वेंचर कैपिटल फंड्स, ये सब सेबी रिलेटेड ट्रस्ट है. ट्रस्ट का मतलब हमेशा चैरिटी नहीं होता है, ट्रस्ट चैरिटेबल भी हो सकता है, बिजनेस ओरिएंटेड भी हो सकता है. अदर एंटिटी एनी वे नॉट अलाउड. सो ये एक 5 मार्क का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है. और मैं ऐसा बोलूँगी, वॉट आर दी यू नो ऑप्शंस अवेलेबल विद द फॉरेनर्स टू डू बिजनेस इन इंडिया, ऑन वॉट वे, और आई कैन से इन वॉट आर द वेज गिवन? सो दैट इज कंपनी फॉर्म, LLP फॉर्म, वेंचर कैपिटल, ट्रस्ट ओनली सेबी रजिस्टर्ड, एंड अदर नो. सो दिस आर सम ऑफ द पॉइंट्स अवेलेबल जहाँ पे आप JV इंडिया में आके कर सकते हो. दिस इज सेगमेंट वन ऑफ योर चैप्टर, एंड सेगमेंट टू जो मैंने कल और आई कैन से लास्ट सेशन में कराया है, SPV, जिसको मैं कहीं बार कनेक्ट करती हूँ ARC से, दिस इज लाइक स्पेशल पर्पस व्हीकल. असेट रिकंस्ट्रक्शन भी एक स्पेशल पर्पस ही है. ये वाइडर है, ये नैरो है, ये सिर्फ असेट रिकंस्ट्रक्शन का पर्पस लेके आया है, और इसके अलावा बहुत सारे पर्पसेस हो सकते हैं. सो मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था कि किस तरह SBI अपना एक सब्सिडरी बनाती है, अपने कुछ लोन्स को उस पर ट्रांसफर कर देती है ताकि SBI की बैलेंस शीट फ्री दिखे. कुछ याद आया? ताकि वो और यू नो NPA हटा दे तो अच्छी सी यू नो कंपनी दिखेगी. ऐसा ही कुछ एयर इंडिया ने भी किया था, रिमेंबर, राइट? सो SPV इज मोर लाइक टू हाइव ऑफ द असेट्स फ्रॉम योर बैलेंस शीट, टू हाइव ऑफ द NPAs विच आर नॉट परफॉर्मिंग एनी मोर. उनको अपनी बैलेंस शीट से हटाने के लिए, अपनी कैपेसिटी थोड़ी अच्छी दिखाने के लिए आप अपनी बैलेंस शीट को क्लीन कर सकते हो. एंड SPV वो एक मेथड है जो आप कंपनी LLP जो बनाना चाहो अंडर SPV यू कैन, बिकॉज इट इज लाइक स्पेशल पर्पज फॉर दैट दिस बिजनेस यूनिट इज क्रिएटेड. वंस पर्पज इज डन, बिजनेस विल बी गॉन. This is chapter number 10. Check. Any question, any doubt, you can ask me. These two segments only covered in the chapter. So, agar main SPV pe jaun, so SPV yahan pe aapko de rakha hai. And usme most important part, that is benefits padhoge, main topic clear ho jayega.
So ownership. एंड कई बार क्या होता है कि मैम मेरी कंपनी जैसे कि रिलायंस जियो, रिलायंस जियो एक अलग कंपनी खोला गया, ना कि रिलायंस इंडस्ट्री में क्लब कर दिया। अगर क्लब करते हैं और अगर वो ऑर्गेनाइजेशन, अगर एक डिपार्टमेंट डूबता है या न्यू प्रोडक्ट जो हम लॉन्च करने वाले थे अगर वो नहीं सक्सेसफुल हुआ तो पूरे रिलायंस का नाम खराब होगा। पर अगर अब सक्सेसफुल नहीं होता है तो कहने से सिर्फ रिलायंस जियो का नाम खराब होगा, रिलायंस पेट्रोलियम को फर्क नहीं पड़ेगा। दैट इज़ वाई पीपल डू यूज़ SPV, दैट इज चैप्टर नंबर 10। एक और यहाँ पे एक टॉपिक है, डॉक्यूमेंट्स टू बी यू नो क्रिएटेड इन JV, दैट इज अग्रीमेंट आई वुड से, एंड पार्टनरशिप का डीड, LLP का डीड, HUF का डीड, ट्रस्ट का डीड एंड ये डीड, बेसिक पॉइंट सेम है, सिर्फ कंटेंट जो सब्जेक्ट मैटर होती है उतनी ही बदलती है। एंड दिस इज ऑल अबाउट चैप्टर नंबर 10।